छूने से बोलती है, देखा था ना देख। लेकिन वो कैसे पता चलता है सर, ये बोर्ड में LR कैसे पता चलता है अभी? ऐसे नहीं पता चलेगा आपको, कोई लाइनर ले लो, क्या चिमटी ले लो, ये चिमटी दीजिए। चिमटी को उसकी पिनों पे या आसपास के पार्ट्सों पे छुओ ऐसे ऐसे, ठीक है। जिस पे छूने से बोले तो उसका मतलब ऑडियो ही ना आ रही है, बोलने से नहीं आ रहा है तो? अगर इसके चारों तरफ नहीं आ रही है तो उसका मतलब ऑडियो इन नहीं आ रही। अच्छा, तो अब मैं आपको यही बता रहा हूँ फिलहाल क्या हो रहा है, ऑडियो इन नहीं आ रही। ओके। इस सेट में ऑडियो इन काम नहीं कर रही। ओके। अब इसके स्टेप होंगे, ठीक है, क्या होंगे? स्टेप होंगे। नो ऑडियो इन, ये फॉल्ट हो गया क्या? नो ऑडियो इन। नो ऑडियो इन, ओके। स्पीकर सही है, ऑडियो इन काम नहीं कर रही है। ओके सर। अब इसके स्टेप अलग होंगे, क्या होंगे? ओके। फर्स्ट स्पीकर तो आप चेक कर चुके हो, ओके। चेक VCC इन, क्या चेक VCC इन जो आ रही होगी ऑडियो IC पे। ओके। अगर ये ओके है, ठीक है, तो कोई बात नहीं। अगर नहीं ओके है तो उसको ठीक करो। तो पीछे से कहाँ से आ रही है वो सप्लाई का मैटर है, सप्लाई में सिखा दो। अगर ये ओके है, ठीक है, और स्पीकर भी सही है, ऑडियो इन नहीं आ रही है, तो सेकंड स्टेप होगा आपका चेंज ऑडियो IC। क्या? चेंज ऑडियो IC। चेंज ऑडियो IC। आपके पास IC है तो लगाओ, नहीं है तो सोल्यूशन लगाओ, ठीक है। ठीक है, इससे IC बदलने से भी वो नहीं होगा, तो हो गया रिलेटेड पार्ट, बस और कुछ नहीं होता। IC से जुड़े पार्ट्स, ठीक है। 90% IC बदलते हुए आवाज़ आ जाएगी। तब अगर सप्लाई आ रही है, स्पीकर सही है, लेकिन ऑडियो इन नहीं बोलेगी, तो 90% IC चेंज करने से आवाज़ आ जाएगी, ठीक है। इसके बाद ये साइड भी हो गया, क्या हुआ? IC बदली, ठीक हो गया। या डाउट है सर, तो मान लीजिए अभी ये बोर्ड में लिया हूँ, ये बोर्ड है मेरा आवाज़ नहीं आ रहा, ये ऑडियो IC खराब हो गया। ऑडियो IC इसी ऑडियो IC मेरे को नहीं मिला, मैं सोल्यूशन लिया हूँ। सोल्यूशन में मैं 5 वोल्ट या ग्राउंड तो दे सकता हूँ, ये लेफ्ट और राइट तो स्पीकर वाली दे सकता हूँ, लेकिन बताऊँगा मैं, इसका कोई काम नहीं है। ये इसमें स्पीकर खराब थे, ठीक हो गया। इसमें क्या था, ऑडियो नहीं आ रही थी, सप्लाई आ रही थी, स्पीकर भी सही थे। इसमें ऑडियो IC बदल के या सॉल्यूशन लगा के ये भी ठीक हो गया, ठीक है। अब एक LED और आया ये तीसरा, इसमें भी आवाज़ नहीं आ रही, तो वही फर्स्ट चेक स्पीकर, ठीक है, चेक स्पीकर, चेक ऑडियो इन, ओके है आपकी। ओके। सेकंड चेक ऑडियो इन, चेक ऑडियो इन, चेक ऑडियो इन, ये भी ओके है, आपकी ओके है, इन बोल रही है। तो थर्ड क्या चेक करोगे? अब इन बोल लेगा तो स्पीकर भी सही है, सप्लाई भी आई रही है, तभी तो ऑडियो इन बोल रही है ना। ऑडियो इन बोलने का मतलब है एम्पलीफायर ओके है, क्या? ये ऑडियो सेक्शन ओके है। अगर इस पे इन बोल गई ना, ऑडियो सेक्शन ओके है। अब यहाँ क्या दिक्कत हो रही है? ग्राउंड का, ग्राउंड क्या करेगा? ग्राउंड नहीं मिल रहा होगा उसको, ग्राउंड को अगर 50 ग्राउंड आती, कौन कौन से नहीं मिल रही? कभी ऐसा होता है ग्राउंड नहीं मिल रही? ऑडियो आउट, क्या दिक्कत हुई? ऑडियो आउट, ऑडियो आउट जो कि CPU से आती है, वो इस पर या तो पहुँच नहीं रही है या इससे निकल ही नहीं रही है। ये ऑडियो इन जो है, तो जब बोलेगी, जब उसको कोई आवाज़ मिले तो क्या हो रहा है, इसको कोई ऑडियो आउट नहीं मिल रही है। क्या हो रहा है? ऑडियो आउट नहीं मिल रहा। आपको पता है ना, CPU से जो आवाज़ निकलती है लो ऑडियो, वो जब इस पर पहुँचती है तब वो हाई में कन्वर्ट होती है। अब यहाँ ये आवाज़ इस पर पहुँची नहीं है कि वो हाई में कन्वर्ट किसको करे, समझ रहे हो ना। तो जब ऑडियो इन बोल रही होती है तो उसका मतलब ऑडियो सेक्शन ओके है। फॉल्ट आएगा, फॉल्ट आपका ऑडियो आउट का है, या तो इस IC से ऑडियो आउट आ ही नहीं रही है, या वो रास्ते में कहीं मिस हो गई है, ओपन हो गई है, यहाँ तक पहुँच नहीं रही है। अब क्या करोगे? अब आप लगाओगे इसमें ऑडियो इन बोल रही है ना इसमें, तो ऑडियो इन जो बोल रही है उससे तार उठा लो। क्या करोगे? तार उठा लो। पहले तो मैं यहाँ बता दे रहा हूँ, ये फॉल्ट क्या हो गया, ओके है, तो ये ऑडियो आउट फॉल्ट हुआ, क्या? ऑडियो आउट मिस, क्या? ऑडियो आउट मिस है, ऑडियो आउट मिस है ये इस समय। अगर ऑडियो इन ओके है, स्पीकर भी ओके है, तो ये ऑडियो आउट मिस है। ऑडियो आउट कैसे मिलेगी इसमें? जो मान लो एग्जांपल ये पिन बोल रही है, ठीक है, और एक इसके बगल वाली बोल रही है, 2 स्पीकर लगे होते हैं, एक पे ये बोल रही है, एक पे ये बोल रही है, दोनों पे से एक एक तार उठाओ, उन तारों को आपस में जोड़ो, जोड़ दी। अब उस तार को, ये तार है और ये तार है, ये इसमें जुड़ी हुई है समय, थामो हाथ में, सेट ऑन कर दो, सेट टॉप बॉक्स वगैरह सब लगा दो, या पेन ड्राइव जो भी है सब चला दो, आवाज़ TV भी फुल कर दो। अब क्या करोगे, यहाँ ईयरफोन लगी होती है, ये रही एक PC होती है। अगर कंफ्यूज हो कि कौन सा PC है कौन सा ईयरफोन है, तो भी कोई बात नहीं, सेट को ऐसे कार्ड को मोड़ो, इसकी सब पिनों पे छुआ के देखो, जिस पे आवाज़ आ जाए वहीं ठोक दो, ठीक है। मान लो यहाँ पे भी नहीं मिली आवाज़, क्या हुआ?
समझ में नहीं आया, एक मिनट यहाँ से ये ऑडियो इन जो मिल रहा है ये दोनों को मैं ऐसे सोल्डरिंग किया, वो दोनों से एक वायर निकालो, कंबाइंड किया कंबाइंड करने के बाद ये मेरा जो एयरफोन वाले है एक एयरफोन होगा, एक पीसी होगा, ये पीसी है, लिखा भी है पीसी ऑडियो। पीसी ऑडियो का मतलब क्या होता है? अब इसमें आप सीपीयू चलाओगे अगर इस एलईडी के अंदर तो बीजीए लगाओगे, बीजीए तस्वीर आती है, आवाज तो नहीं आएगी ना, आवाज आने के लिए सीपीयू से तार आएगी जो इसमें लगेगी पीसी में, तो एलईडी में फिर आवाज भी आने लगेगी। तो ये ऑडियो काम लगाने ओके तो और ये भी आउट ही ना, आवाज बाहर आती है ना इससे, आवाज हो सकता है इसमें ना पहुंच रही हो, इसमें आ रही हो। तो ये ऑडियो इन जो है आप इसके पीछे छुआ के देखिए, जिस पे आवाज आ जाए नहीं लगा, काम हो गया। वो दोनों वायर को लगा दिया, अब नहीं, अब अलग अलग कर लो, अलग अलग कैसे करें? तार जो है उसको निकाल अलग करके ये इसमें आवाज आ रही है ना, एक तार उस पर जोड़ दो, दूसरी तार पकड़ो, अब उसको छुआ के देखो तो अगल बगल की किसी पिन पे दूसरी भी आवाज आ रही है, तो उसको उसमें लगा दो। लेफ्ट राइट ऑडियो होती है ना इधर, ऐसी लेफ्ट राइट इधर भी आ रही होगी ना, तो अब लेफ्ट राइट ही लगाओ। सवाल ये पूछ सकते हो कि दोनों मैंने जुड़वाई क्यों जुड़वाई? मान लो आप इसमें से आपने ये दोनों इन बोल रही है ना, ठीक है, ये क्या नाम है, ये एक तार निकालने से क्या होता है, कई बार हो सकता है एक स्पीकर खराब हो या एक स्पीकर की आवाज़ कम आ रही हो, तो आप लगाओगे तो कंफ्यूज हो जाओगे, यार लगा इसमें आवाज़ खराब आ रही है, एक्चुअल में खराब स्पीकर है, ठीक है, आवाज़ लगातार आपसे जहाँ लगा रखते हो, लेकिन स्पीकर ये कंफ्यूज हो जाओगे। इसलिए दोनों तारों को शॉर्ट करने से क्या होता है कि एक ही आवाज़ पे लगाने से दोनों स्पीकर बचते हैं। खराब होगा एक होगा, खराब बज रहा होगा तो एक बज रहा होगा, जरूर थोड़ा ना दोनों ही खराब हो। तो पहले भी चेक कर चुके हो ना स्पीकर, तो सही बता रहा है ना मीटर, तो इसलिए दोनों को जोड़ देना चाहिए। 1 घंटा बात करते हो उससे, यहीं से बैठे बैठे करवा दिया, उससे लगवा दिया। तो डाउट है सर मेरा, ये मान लीजिए ये दो अभी जो निकल रहे हैं ये ऑडियो इन है, इसको आवाज़ चाहिए होती है, आवाज़ चाहिए थे। ये मेरे को क्या मिसिंग हुआ, ऑडियो आउट मिस हो ना, यहाँ से ऑडियो आउट मिस है, वो नहीं पहुँच रही है, नहीं पहुँच रही है, तो वो हम ढूंढ रहे हैं कहाँ से। ओके ये ऑडियो इनको आउट से कनेक्ट ये ऑडियो आउट इस पे भी आती है, ईयरफोन पे भी आती है, तभी तो कान में लीड उठाते हो ना, और यही ऑडियो आउट जो है आपकी और कहीं नहीं आती। नहीं सर, लेकिन ये आईसी इसी पिन में तो नहीं आता है ना। मैं क्या करूँ, मैं ढूंढा, मैं जगह नहीं आपके। नहीं कोई गलत पूछ रहा हूँ क्या? आप तो अच्छे सवाल पूछ रहे हैं, आपकी बात नहीं, आप तो अच्छा पूछ रहे हो, मेरी बात कह रहे हैं। ऑडियो आउट जो है आपको बोर्ड में 3 जगह मिल सकती है, फिलहाल इसमें 2 ही जगह मिलेगी, एक ईयरफोन पे, एक इस आईसी पे, और एक जगह कहाँ मिल सकता है? एक तो इससे निकल रही है वो है बस, और क्या, लेकिन कोई मतलब कोई इसमें ऐसा आरसी नहीं लगी जिसको मिल जाए। लेकिन कई बोर्ड ऐसे होते हैं जिसमें इस ऑडियो आरसी के अलावा और आरसी भी होती है, वो होती है होम थिएटर चलाने के लिए, इसमें है। इसमें क्या है, ये वीडियो की पिन है, ये इन है, मतलब सेट टॉप बॉक्स की आवाज़ इसमें इन होगी, तो ये सेट टॉप बॉक्स की आवाज़ इसमें इन होगी, सेट टॉप बॉक्स की आवाज़ इसमें इन होगी, लेफ्ट राइट, तो ये इन है पिन। अब ये जो 2 बच्चे हैं ना होम थिएटर चलाने के लिए, मतलब आप अपने एलईडी में एक होम थिएटर भी कनेक्ट करना चाहते हो, तो होम थिएटर इसमें लगा लो, तो होम थिएटर की जो लीड होती है ना, उसे जब छुओगे वो भी आवाज़ करती है, वो ऑडियो इन होती है, वो इसमें लगाओगे तो इसकी आवाज़ होम थिएटर में बदलने लगेगी। तो ये वाला जो कनेक्शन है, ये वाला आप अगर इसमें आरसी ये वाली होती तो इसमें भी लगा के देख सकते थे नीचे। इसके अंदर कहाँ ऑडियो मिलेगी, इसमें आपको यहाँ ऑडियो मिलेगी, और इसके बाद और एक इस आईसी पर खुद मिलेगी बस। अब इसमें क्या है, इसमें ईयरफोन नहीं है तो वहाँ नहीं मिलेगी, तो हमें ये देखना होता है ऑडियो आउट कहाँ होती है ये। लेकिन थोड़ा सा डाउट अभी भी रह गया, ये मान लीजिए ये आईसी है, ये दोनों तो ऑडियो इन है सर, ये सीपीयू से जो सिग्नल आ रहा है ये दोनों पिन में तो नहीं आएगा? इन्हीं पे ही आएगा। इन्हीं पे आएगा क्या? वो इन्हीं पे आएगा, इन भी इधर से जाएगा? अरे इन जाता आता क्या होता है, ये ऑडियो इन है, ये आईसी की छूते हो बोलती है, ये वेट करती है, जो आवाज़ इसको दोगे वही बजेगी, तो इसमें आवाज़ कहाँ से आ रही है, सीपीयू से आती है, सीपीयू से आवाज़ इस पर टच होती है तब ये बजता है। तो इस समय क्या हो रहा है, ये तो बोल रहा है लेकिन इधर से आवाज़ नहीं मिल रही है। अब ये आवाज़ जो है इधर भी आती है, इधर भी आती है, इधर तो आने रही, तो हम इसको इधर ढूंढेंगे, समझ रहे हो? फिर इसमें ऑडियो इन ओके लिखा है ना आप? अरे तो ये बोल रही है तो ओके है ना, इसको ऑडियो आउट बोलते हैं। ये तो ऑडियो आउट गलती है, वो ऑडियो आउट है, जो बोल रही है वो ऑडियो इन है। ये इधर भी आ रहा है लेकिन उधर बाहर नहीं जा रहा है, तब हम सिग्नल मिस हो गया उस समय। आप अपनी क्यों समझ रहे हो, मेरी नहीं समझ रहे हो, आप अपनी समझ रहे हो। ये एक आईसी है, क्या है, आईसी है, इसको सप्लाई मिलती है, ठीक है, और ये जो इसकी पिन है इसी आईसी की है ना, ये जो है इसको ऑडियो इन कहते हैं, क्या
ऑडियो इन कहते हैं। ऑडियो इन क्यों कहते हैं? ये इससे इसके अंदर आवाज अंदर जब कोई देते हो तो ये बजती है, तो इसके अंदर ही देनी पड़ती है आवाज, इसलिए इसको इन बोलते हैं। ये भी एक ऑडियो का ही पॉइंट है। और ये इन का है, काय का? इनका। ये प्रोसेसर आईसी है, इसमें से भी ऑडियो निकलती है, और वो एक आउट ऑडियो है। क्या मतलब? बाहर निकलने वाली आवाज। ये जो स्पीकर आप देख रहे हो ये भी ऑडियो है। क्या है? ये स्पीकर है। क्या है? इसको स्पीकर बोलते हैं। ये स्पीकर आउट है, आईसी से निकलती है। ये ऑडियो आउट है, ये सीपीयू से निकलती है। और ये ऑडियो इन है जो कि ऑडियो आईसी में होती है। समझ गए सर। मतलब ये ऑडियो आउट है। नहीं, ऑडियो आउट है, यहाँ जिस पिन में यही पिन में जाता है। हाँ। लेकिन ये पिन में छूते समय जो बजता है आवाज़, लेकिन स्पीकर में नहीं जा रहा, उस समय वही है ना प्रॉब्लम। अरे यहाँ से इधर, यहाँ आप जब छू रहे हो तो उधर जा रहा है, कभी तो वो बोल रहा है। ऑडियो आउट तो मतलब ये स्पीकर में तार लगा होगा ना यहाँ पे। अब ये जो सेटअप बॉक्स सर कंफ्यूज है, आवाज होगी वो इसमें से होकर यहाँ आती है। ओके सर। वो यहाँ आप छू रहे हो, स्पीकर बोल रहा है ना, तो इसका मतलब यहाँ का सिग्नल उधर पहुँच रहा है ना। पहुँच रहा है, अभी समझ गए। हो ये रहा है, ये आवाज़ इधर नहीं पहुँच रही जो उधर बजा सके। ओके सर, समझ रहे हो? समझ गए। बताना तो बता दूंगा। ये बताऊँ, क्या ये एक्सप्लेन करूँ? हाँ बताओ। ये स्पीकर लगा दी, आवाज़ क्यों नहीं आ रही? ऑडियो दे दिया, आवाज़ यहाँ सप्लाई दे दी इस ऑडियो बोर्ड को, स्पीकर भी इसमें लगा दिए, इसमें बज क्यों नहीं रहा है? ये सीपीयू से सिग्नल नहीं जा रहा है ना, मतलब उसको क्या ऑडियो हो रहा है? इसको ऑडियो आउट नहीं मिल रहा। ऑडियो आउट नहीं मिल इसको रहा, कुछ मिलेगा तभी तो तभी तो बचेगा। वही समझ रहे हो? ओके, नेक्स्ट स्टेप सर, ये इतना है। हाँ यही है, 3 फॉल्ट आते हैं ऑडियो से संबंधित। पहला, किसी की कंडीशन में आवाज़ नहीं आती है। पहले कंडीशन क्या होती है? स्पीकर खराब, स्पीकर खराब हो। ठीक कर लो। दूसरी कंडीशन क्या होती है? स्पीकर सही होंगे। ठीक है, क्या होगा? स्पीकर सही है। स्पीकर आपके सही होंगे। यस सर। ऑडियो जब इन चेक करोगे, जब छूने से बोलता है, यस सर। कोई आईसी किसी भी पिन पे नहीं बोल रही है, तो ये ऑडियो इन का फॉल्ट हो गया, मतलब ऑडियो इन काम नहीं कर रही, मतलब एम्पलीफायर में फॉल्ट है। ओके सर। तो उसके लिए स्टेप है, नो ऑडियो इन फॉल्ट है ना, तो पहला VCC चेक करो उसकी सप्लाई, अगर ये आ रही है ओके है तो ऑडियो आईसी चेंज कर दो या सोल्यूशन लगा दो। तब भी बात नहीं बनती है तो रिलेटेड पार्ट्स आईसी से जुड़े पार्ट्स ओके सर, खत्म। ठीक है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं होता, छोटे से सेक्शन। छोटा सर। इसके बाद ये हो गया ओके। एक साइड आपके पास ऐसा आएगा जिसमें स्पीकर भी सही होंगे, ऑडियो इन भी आ रही होगी, पर आवाज़ फिर भी नहीं आ रही होगी। छूने से तो फूं फूं कर रहा होगा, गाना नहीं बज रहा होगा, तो क्या दिक्कत होगी? ऑडियो आउट नहीं मिला। और ऑडियो आउट कहाँ से आती है? CPU से आती है। और इस सेक्शन के अलावा वो और जगह भी जाती है, एयरफोन पे भी जाती है। अगर कोई ऐसी RC लगी है आउट वाली, ऑडियो आउट जिसमें लिखा हुआ हो, Yes, sir. वहाँ पे भी जाती है। तो आप इस ऑडियो इन को तो बोल रही है, आप एयरफोन से या इस ऑडियो आउट से दे सकते हो आवाज़। सर यहाँ भी नहीं आ रहा, फिर यहाँ भी नहीं आ रहा, कहीं भी नहीं आ रहा, उस समय क्या करना पड़ेगा? तो ये IC की पिन है।